हाय एवरीवन, तो चलिए शाम की छोटी मोटी भूख के लिए बनाते हैं आलियो ओलियो मैगी। एंड दोज हू लव आलियो ओलियो पास्ता दे आर डेफिनेटली गोइंग टू लव दिस आलियो ओलियो मैगी। तो उसके लिए कुछ नहीं किया, मैगी बॉईल कर लिया, एक पैन में ऑयल लिया, उसमें गार्लिक, चॉप्ड गार्लिक, ग्रीन चिलीज, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, मैगी मसाला और हल्का सा पानी ताकि मसाला जले ना। और मैं चेरी टोमेटोज डालती हूँ, तो उसकी जगह मेरे पास नहीं था तो नॉर्मल टोमेटोज मैंने डाल दिया और फिर बॉइल्ड मैगी डाल दिया। इसे अच्छे से मिक्स दे दीजिए और ये हमारा टेस्टी सा आलियो ओलियो मैगी रेडी है। सचमुच बहुत यम लगता है। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक